अरे ये देखो लवली बच्चों, यहाँ पे तो है फॉरेस्ट, और फॉरेस्ट में हम आज कलेक्ट करने आए हैं टॉयज। तो ये है रहा छोटा सा बास्केट, हम इसमें कलेक्ट करेंगे। चलो भागते हुए जाते हैं, इस रन करेंगे हम आज। ओह ये देखो बच्चे लोग, काऊ, वेरी नाइस, वाह वेरी गुड। ये तो बोलती भी है, वाह। चलो आगे बढ़ते, भाग के जाते हैं, रन करते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पे तो है एक बिल्डोजर, वाह वेरी नाइस। उसमें तो स्टीयरिंग भी है, वाह। चलो आगे बढ़ते हैं, जल्दी से भागते हैं। और कहाँ पर है, क्या है, वाह देखो बच्चे लोग, यहाँ पे भी एक है, वाह ये तो हेलीकॉप्टर है, वाह वेरी नाइस, वाह ग्रीन कलर में, वाह वेरी नाइस। चलो जल्दी से इसको भी हम रख लेते हैं और आगे रन करते हैं। कहाँ जाएंगे, फटाफट। वाह ये देखो, वाह वेरी नाइस, ये तो डंपर ट्रक है। ओह नो, इसमें क्या आ गया, डस्ट। चलो इसको भी रख लेते हैं जल्दी से और हम रन करते हैं। और कहाँ क्या है, देखो, वाह यहाँ पे भी एक है, ओहो फॉरेस्ट में है, वाह वाह ये तो ऑटो है, वाह वेरी नाइस वेरी नाइस, वाह वेरी गुड। चलो हम इसको भी रख लेते हैं। ओहो ये तो गिर गया, चलो वापस रखते हैं, जल्दी से रन करते हैं। और वाह ये देखो, यहाँ पे तो है मिक्सर ट्रक, वाह वेरी नाइस, रेड कलर में। इसको इसमें रख देते हैं, वाह। चलो अब देखते हैं और यहाँ पे क्या मिलेगा। एक और मिक्सर ट्रक, वाह ये तो रेड एंड ब्लू में है, वाह वेरी नाइस। ये देखो, चलो जल्दी से इसको भी रख लेते हैं, इसके ऊपर रख देते हैं डंपर पे और देखते हैं क्या मिलेगा हमको यहाँ पे। ये देखो ट्री के बाजू में है, वाह ये तो कार है, वाह वेरी नाइस, वाह ब्लू कलर में, येलो टायर में, वाह। चलो जल्दी से इसको रख देते हैं बास्केट में, वाह ये देखो बच्चों, हमारी पूरी बास्केट भर गई, वाह। चलो इसको काउंट करते हैं, कितनी है देखते हैं फटाफट। चलो जल्दी से वहाँ पे रन करते हैं और यहाँ पे हम काउंट करते हैं। वाह डंपर ट्रक 1, वाह 1, बिल्डोजर 2, और काउ 3, और 4 हेलीकॉप्टर, दिस वन, वाह ऑटो, वाह। और क्या है, कार, वाह यहाँ पे रख देते हैं। और क्या है, मिक्सर ट्रक, वाह। और देन एक और मिक्सर ट्रक, कितने हैं, चलो काउंट करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 टॉय है, वाह वेरी नाइस। आज हमें ये फॉरेस्ट में 8 टॉयज मिले हैं, वेरी नाइस। जल्दी से सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड लाइक करो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।